हेलो दोस्तों, मेरे पास एक माइक्रोटेक EB900 इन्वर्टर आया है। उसका क्या प्रॉब्लम है हम देखते हैं। अब देखिए, ये मॉडल का इन्वर्टर है, ठीक है। ओके, ये माइक्रोटेक का UPS है, ठीक है। इसको देखिए आप, बैटरी लो सिंबल दिखाएगा। डिस्प्ले में कुछ नहीं आता है, लेकिन इसका भी एक साउंड आता है, पी करके साउंड आता है। ये प्रॉब्लम है इस माइक्रोटेक इन्वर्टर का। ये दोस्तों, अब देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। अब देखते रहिए क्रिएटिव दुनिया को, और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, और दोस्तों को भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर कीजिए। तो दोस्तों देखिए, इसका जो फ्रंट का जो ये है ना पैनल है, इसमें स्विच एक होता है ना, तो स्विच भी ख़राब था, फ्री हो गया था। स्विच का वजह से भी काम नहीं करता। स्विच को हम लगा के इसको फिटिंग करते हैं। इसका जो माइक्रो कंट्रोलर IC है, इसका प्रॉब्लम था, और जो रिले का भी प्रॉब्लम था। रिले ओपन हो गया था, मीटर में दिखाता है लेकिन काम नहीं करता है, ठीक है। इसका साथ साथ आपका BT139 जो ट्रायक होता है ना, वो भी ख़राब है। ये तीनों को बदल दिया है मैंने। अब इसको टेस्ट करेंगे, काम चलता है नहीं चलता है इन्वर्टर। अब देखते रहिए। ओके दोस्तों, ठीक है, उसको हम फिटिंग कर रहे हैं। अभी फिटिंग हो गया लगभग। अभी जो ट्रांसफार्मर का जो मेन लीड है ना, इसको लगाना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, देखिए आप इस इन्वर्टर को कैसे हम रिपेयर करते हैं। इसका प्रॉब्लम तो हम बता ही दिया, जो प्रॉब्लम है। इसका दूसरा कुछ प्रॉब्लम नहीं था। मेन तो माइक्रो कंट्रोलर IC है, इसका शॉर्ट था। ज़्यादा टाइम लगाने से तो और कुछ ख़राब हो जाता है। ठीक है दोस्तों, देखिए, और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो बनाने के लिए तो बहुत मेहनत लगता है, मेहनत को बेकार जाने मत दीजिए। ठीक है दोस्तों, देखते रहिए। इसको कैसे ये कर रहा है, देखिए। इसका ट्रांसफार्मर का जो लीड है ना, मॉस्फेट का जो हीट सिंक का ऊपर होता है, इसको अच्छी तरह से लगाना पड़ेगा। नहीं लगाने से इन्वर्टर हमिंग साउंड देगा, इसलिए अच्छी तरह से इसको कस दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए, इसको हम दिखा रहे हैं क्या क्या प्रॉब्लम है। इन्वर्टर का बैकअप मोड आ गया है, बैकअप का लाइट जल रहा है। इसका AC लाइन लगाना पड़ेगा, इसी काम करता है नहीं करता है देखना पड़ेगा उसको। ठीक है दोस्तों, देखिए आप, इसका मेन लीड लगा दिया। अभी देखिए चार्जिंग आ गया, और मेन लीड चलने लगा है। ठीक है दोस्तों, देखिए चार्जिंग ब्लिंकिंग कर रहा है। बैटर ओके हो गया अभी पूरा। अभी इसका लोड लगा के देखना पड़ेगा। मेन लोड लगा दिया पीछे तरफ से, फैन का कनेक्शन एक तो दिया है हमारा।
सेकंड लीड में फैन तो चल रहा है। अभी इन्वर्टर दिया है, इन्वर्टर में भी चल रहा है, फैन तो चल रहा है। दोनों काम कर रहा है अच्छी तरह से। ठीक है दोस्तों, देखिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल का नाम है क्रिएटिव दुनिया। ये जो माइक्रो कंट्रोलर ऐसे में ये ख़राब था, ये देखिए। उसके बाद में ये रिले तो बदली किया था, देखिए। दोस्तों इसका कनेक्शन और फिटिंग किया तो दिखा रहा है करके कैसे देख रहा है। साफ सुथरा भी कर दिया है क्योंकि गंदा बहुत उसमें यही आई थी फिटिंग किया हुआ, नया लगाया हुआ वो रिले है। और उसका बाद में जो ये है ट्राइक है BP139 बदल दिया। ये है आपका माइक्रो कंट्रोलर ऐसे। ओके ठीक है, धन्यवाद।